मैं दरवाजा हूँ। मैं तुम्हारी सब चीजें निजी रखता हूँ, लेकिन तुम हमेशा मुझे तेजी से बंद करते हो। मैं चाबी हूँ। मेरी वजह से आपके घर में चोरी नहीं होती। मैं आपके पैसे आपकी अलमारी में सुरक्षित रखता हूँ, लेकिन आप मुझे सुरक्षित नहीं रखते और आप मुझे खो देते हैं। मैं एक घंटी हूँ, एक बार बचता हूँ। बार बार मत दबाओ, नहीं तो करंट लगेगा और मर जाओगे। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और थिंक स्पीक एआई को सब्सक्राइब करें। पिका पिका पिकाचू।